वेलकम टू तौसीफ एग्रो फार्म। ये है टर्की चिक्स जो मेरे फार्म में है। ब्लैक, ब्राउन और वाइट अवेलेबल है, जो कि कुछ बच्चे सेल हो गए हैं और अभी मेरे पास कम बच्चे बचे हैं, जो कि फिर से अभी नया लॉट आने वाला है। ये बच्चे सेल के लिए अवेलेबल हैं। जिस किसी भाई को चाहिए तो कॉल करें हमारे नंबर पे 8103145060। इस पर कॉल करके ऑर्डर बुक करा सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया रेलवे स्टेशन पर डिलीवरी कर दिया जाएगा। जिस किसी भाई को चाहिए हमें कॉल करके मोबाइल नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप में संपर्क करके ऑर्डर बुक करा सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास और भी प्रोडक्ट अवेलेबल है। असील फाइटर चिक्स, जो अच्छी क्वालिटी का चिक्स होता है फाइटर, वो चिक्स भी मिलेगा और गिनी फाउल चीनी मुर्गी भी मिलेगी। और इसके अलावा कड़कनाथ है, देसी चिक्स है और बनराजा चिक्स है, गिरिराजा, ये भी हमारे पास अवेलेबल है। और भी फैंसी मुर्गा मुर्गी जो हमारे पास अवेलेबल है वो भी हम सप्लाई कर सकते हैं ऑल ओवर इंडिया। जिस किसी भाई को चाहिए हो ऑर्डर बुक कराएं, बिल्कुल आपको डिलीवरी सक्सेसफुल पहुंचा के देंगे। और वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। चैनल में फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन का वीडियो का नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन में पहले आएगा और आप सबसे पहले वीडियो हमारा देख सकोगे। और कमेंट करके भी जानकारी ले सकते हैं और वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन भी करते रहिए। थैंक यू।